तो फ्रेंड्स, क्या आपने फ्रिज को कहीं से भी कन्वर्ट कर सकते हो? यस, बिल्कुल कर सकते हो। एलजी गिव यू सॉल्यूशन। बिकॉज ऑफ एलजी के फ्रिज को आप कहीं से भी कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे कर सकते हैं? सिंपली आपको थिंक यू एप्लीकेशन में जाना है और इसे स्कैन करना है। देन जैसे इसे मैं स्कैन करता हूं, ये जैसे मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ, इस फ्रिज को मैं कहीं से भी इसे कंट्रोल कर सकता हूँ। कंट्रोल के साथ साथ एज पर अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसे कन्वर्ट कर सकता हूँ। होप यू एंजॉय दिस वीडियो। थैंक यू गाइस।